إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الاحزاب کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف دیتے ہیں اور ستاتے ہیں ان پر دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کی لعنتیں ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے. اس آیت میں بتایا گیا کہ جو بھی انسان اپنے کسی بھی قول سے، کسی بھی عمل سے، کسی بھی حرکت سے اللہ کو تکلیف پہنچائے یا پیارے نبی کو تکلیف پہنچائے لعنتیں اس کا پیچھا کرتی ہیں، دنیا ہی میں وہ ملعون ہو جاتا ہے اور آخرت میں تو لعنتیں ہیں ہی اور آخرت میں جہنم کا عذاب تو ہے ہی. وَأَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا مُهِينًا. کیسے لعنتیں پیچھا کرتی ہیں؟ عہد نبوت کے بے شمار واقعات اس بات پہ دلالت کرتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو لوگ دکھ دیتے تھے، رنج دیتے تھے، آپ کو غمزدہ کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کرتے تھے، تو اللہ رب العزت اپنی قدرت کی کچھ نشانیاں جیتے جی ان کی زندگی میں دکھا دیا کرتا تھا. بخاری مسلم کی حدیث ہے، اہل کتاب کا ایک شخص مسلمان ہوا، پیارے نبی سے اتنا قریب ہوا، کاتبین نے وحی میں اس کا شمار ہونے لگا، چند دن اسلام پہ رہنے کے بعد مرتد ہو گیا، اسلام سے مکر گیا، اور مرتد ہونے کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تبصرے کرتا تھا، تانے دیتا تھا، آپ کو تکلیف دینے والی باتیں کرتا تھا، جھوٹ موٹ کی باتیں کرتا، کہتا کہ میں جب وحی لکھا کرتا تھا تو میں نے اپنی جانب سے بہت ساری ملاوٹ کر دی ہے، ایسی باتیں وہ کیا کرتا تھا. اللہ کی شان یہ ہوئی اس کے ساتھ، اللہ رب العالمین نے اسے عبرت کا نشان بنا ڈالا. پیارے نبی جب اس شخص کا انتقال ہوا، اس شخص کی وفات ہوئی اور اس کے رشتہ داروں نے لے جا کر اسے دفن کیا، تو دوسرے دن صبح دیکھا کہ اس کی لاش زمین کے باہر پڑی ہے، قبر کے اس سے نکل کے زمین پہ پڑی ہے. رشتہ داروں نے کہا یہ محمد کے ساتھیوں نے کیا ہے. گہری قبر کھودی، دوسرے دن اس کو پھر دفن کیا تو دیکھا کہ دوسرے دن پھر اس کی لاش زمین پہ پڑی ہوئی ہے، زمین نے، قبر نے اس کی لاش کو پھینک دیا ہے، قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے. پھر وہی الزام دیا، کہا کہ محمد کے ساتھیوں نے اس طرح کیا ہے. تیسرے دن کافی گہرا گڑا کھودا انہوں نے، کافی گہری قبر کھودی انہوں نے اور گہری قبر کھود کے دفن کیا، اور تیسری مرتبہ بھی دیکھا کہ اس کی لاش صبح اوپر پڑی ہے،
तब उन्हें ये मानने पे मजबूर होना पड़ा कि इस शख्स पे अल्लाह की मार पड़ रही है, ये अल्लाह की लानत है इस शख्स पे कि इसकी लाश को कबूल करने से जमीन भी इनकारी है और जमीन भी इसकी लाश को फेंक दे रही है, कबूल नहीं कर रही है। आप अगर सीरत की किताबें पढ़िए, तो बुखारी की रिवायत है, बुखारी मुस्लिम में ये रिवायत, सीरत की किताबें अगर आप पढ़ेंगे, सीरत की किताबों में ऐसे अनगिनत बेशुमार वाकियात आपको मिलेंगे। जो भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुख देते हैं, रंज देते हैं, प्यारे नबी की शान में गुस्ताखी करते हैं, अल्लाह की पकड़ उनके उन पर आती है, अल्लाह की गिरफ्त में वो एक ना एक दिन ज़रूर आते हैं। हाँ, देर होती है ज़रूर, मगर अंधेर नहीं। लेकिन देखिए, कुरान मजीद एक अल्लाह का एक कानून यह भी बयान करता है कि हर नबी के जितने अंबिया अल्लाह ने इस दुनिया में भेजे, जहां अल्लाह ताला नबी के लिए आवान और अंसार और मददगार फराहम करता है, वहीं कुरान कहता है हर नबी के कुछ दुश्मन होते हैं, हर नबी के कुछ दुश्मन होते हैं, हर नबी के कुछ मुखालिफीन होते हैं, हर नबी के कुछ हासिदीन होते हैं, हर नबी के कुछ दुश्मन होते हैं जो नबी को सताते हैं, नबी को तकलीफ देते हैं, नबी के मुकाबले में खड़े होते हैं, नबी की दावत के रास्ते में रुकावट बनते हैं। ये हर नबी के साथ हुआ है। कुरान ने कहा وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ, कहा कि हर नबी के लिए हमने मुजरिमों में से कुछ लोगों को दुश्मन बनाया। मुआशरे का मुजरिम तबका नबी का दुश्मन बन के खड़ा होता था जब भी नबी आता था। सूरह अनआम में अल्लाह ने फरमाया وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا, और हर नबी के लिए हमने कुछ दुश्मन बनाए। ये कौन है दुश्मन? शयातीन उल इंस, शयातीन उल जिन, जिन्नात में से कुछ सरकश जिन्नात वो नबी के दुश्मन होते, और इंसानों में से कुछ सरकश मिजाज इंसान वो नबी के दुश्मन होते। अल्लाह ने कहा हर नबी और हर रसूल के कुछ दुश्मन इस दुनिया में जरूर रहा किए हैं। सवाल ये है, ऐसा क्यों? ऐसा क्यों है हर नबी के हासिदीन रहे, हर नबी के मुखालिफीन रहे, हर नबी के दुश्मन रहे? इसलिए कि मोहतरम भाइयों, नबी के अखलाक और किरदार का एक गोशा ऐसा होता है जो तभी जाहिर होता है जब उसके मुकाबले में दुश्मनों की दुश्मनियां होती हैं। नबी के अखलाक और किरदार की अजमत तभी मालूम होती है जब उसके मुकाबले में दुश्मनों की दुश्मनियां होती हैं। दुश्मन जब उसे सताते हैं, दुश्मन जब उसे तकलीफ देते हैं, दुश्मन जब उस पर ताने कसते हैं, दुश्मन जब उसकी शान में गुस्ताखियां करते हैं, दुश्मन जब नबी को दुख देते हैं, दुश्मन जब नबी के रास्ते में रुकावट बनते हैं, दुश्मन जब इस्लाम को फैलने से रोकते हैं, तो दुश्मनों की दुश्मनी का मुकाबला करते हुए नबी के अखलाक जाहिर होते हैं। दुश्मनों के साथ मामला करते हुए दुनिया को मालूम होता है नबी का सब्र कैसा होता है, दुनिया को मालूम होता है नबी का तहम्मुल कैसा होता है, दुनिया को मालूम होता है नबी की कुव्वत बर्दाश्त कैसी होती है, दुनिया को मालूम होता है नबी कितना माफ करने वाला होता है, दुनिया को मालूम होता है नबी कितना दरगुजर करने वाला होता है, दुनिया को मालूम होता है एक पैगंबर जहालतों का मुकाबला, जाहिलों का मुकाबला कैसे करता है। दुश्मन अगर ना होते, मुखालिफीन अगर ना होते, हासिदीन अगर ना होते, तो नबी के अखलाक और किरदार का यह गोशा छुपा रहता। दुश्मनों की दुश्मनियां नबी के अखलाक और किरदार के बहुत सारे पहलुओं को जाहिर करती है। नबी ऐसा सब्र करता है जो सब्र आम इंसान के बस की बात नहीं होती। नबी के अंदर ऐसी कुव्वत बर्दाश्त होती है जो कुव्वत बर्दाश्त के आम लोगों में देखने को नहीं मिलेगी। नबी जाहिलों की जिहालत को इतना बर्दाश्त करता है, आम इंसान के अंदर उस कदर जिहालत को बर्दाश्त करने की सकत नहीं होती। नबी के अखलाक और किरदार के बहुत सारे गोशे ऐसे होते हैं जब उसके मुकाबले में दुश्मन खड़े होते हैं, तब नबी के अखलाक और किरदार की अजमत को दुनिया मानती है और दुनिया गवाही देती है कि वह इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, और ए पैगंबर वाकईतन आप अखलाक के बहुत ही आला दर्जे और अखलाक के बहुत ही आला रुतबे पर हैं। प्यारे नबी के लिए जहां अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक, उस्मान गनी, अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह अन्हुम जैसे आवान व अंसार और मददगार सहाबा थे, वहीं अबू जहल जैसा दुश्मन भी था, अबू लहब जैसा दुश्मन भी था,
उकबा बिन अबी मुआयद जैसा दुश्मन भी था, नजर बिन हारिस जैसा दुश्मन भी था, वलीद बिन मुगीरा जैसा दुश्मन भी था, ये सब आपके बड़े बड़े दुश्मन। और याद रहे, अबू जहल आखिरी दुश्मन नहीं, अबू जहल की औलाद भी पैदा होती रहेगी वक्तन फवक्तन। अबू लहब आपका आखिरी दुश्मन नहीं, अबू लहब की औलाद भी पैदा होती रहेगी वक्तन फवक्तन। उकबा बिन अबी मुआयद आपका आखिरी दुश्मन नहीं, उकबा बिन नबी मुईद की औलाद भी पैदा होती रहेगी वक्तन फवक्तन। वलीद बिन मुगीरा आपका आखिरी दुश्मन नहीं, उसकी औलाद भी पैदा होती रहेगी वक्तन फवक्तन। नजर बिन हारिस आपका आखिरी दुश्मन नहीं, ऐसी उसकी औलाद में कई नजर बिन हारिस पैदा होते रहेंगे। दुनिया में अबू जहल एक नहीं कई हैं, दुनिया में अबू लहब एक नहीं कई हैं, दुनिया में नजर बिन हारिस एक नहीं कई हैं, दुनिया में उकबा बिन अबी मुईद एक नहीं कई हैं, दुनिया में वलीद बिन मुगीरा एक नहीं कई हैं। लेकिन याद रहे, कुरान कहता है नबी के हासिदीन, नबी के दुश्मनों, नबी के मुखालिफिन को चाहे वो लाख कोशिशें कर ले, लाख मनसूबाबंदियां कर ले, नबी को दुख देने की कोशिश कर ले, अल्लाह के अल्लाह ताला अपने नबी की शान को बुलंद ही करेगा। वरफअना लक ज़िक्रक, ऐ पैगंबर हमने आपके चर्चे को बुलंद किया है, आपके नाम को रोशन किया है, और आपके दुश्मन को हर दौर और हर जमाने में नाकाम होना पड़ेगा। जब अल्लाह कहता है इन्ना शानिअका हुवल अबतर, इन्ना शानिअका हुवल अबतर, ऐ पैगंबर आपका दुश्मन ही दुम कटा है, नाकाम होगा आपका दुश्मन, नामुराद होगा आपका दुश्मन, और मकसद को पा नहीं सकेगा आपका दुश्मन। ये अल्लाह तबारक व तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वादा किया। हजरात, प्यारे नबी की सीरत, प्यारे नबी की हयात तय्यबा का यह भी एक मौजज़ा है। आपके दुश्मन बहुत रहे, आपके मौला मुखालिफिन भी बहुत रहे, लेकिन आपकी सीरत का ये मौजज़ा है, दुनिया में नबी अरबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा कोई ऐसा इंसान नहीं है कि दुश्मनों ने भी जिसके अखलाक और किरदार की गवाही दी हो। प्यारे नबी इतने अखलाक वाले थे, इतने आला किरदार वाले थे, इतने आला औसाफ वाले थे, आपके अखलाक और किरदार से दुश्मनों को भी मुतासिर होना पड़ा, और मुतासिर होकर वो लोग जो आपको नबी नहीं मानते थे, रसूल नहीं मानते थे, नबी और रसूल ना मानने के बावजूद आपके अखलाक व किरदार की बरतरी को उन्हें तस्लीम करना पड़ा, काफिर रहते हुए, यहूदी रहते हुए, क्रिश्चियन रहते हुए उन्हें मानना पड़ा कि मोहम्मद की बात ही कुछ और है। ये अगर आप देखेंगे प्यारे नबी के जमाने से लेकर आज तक, प्यारे नबी के जमाने से लेकर आज तक सैकड़ों शहादतें आपको मिलेंगी, हजारों गवाही आपको मिलेंगी, काफिर, मुशरिक, यहूदी, क्रिश्चियन जो अपने मजहब पर कायम रहते हुए मानता है कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक की बात ही कुछ और है, आपकी इंसानियत की बात ही कुछ और है, आपकी मुरुवत की बात ही कुछ और है, आपकी शराफत की बात ही कुछ और है, आपके किरदार की बात ही कुछ और है, आप इंसानों में एक अलग ही किस्म के इंसान है, इस बात की शहादत आपके दुश्मनों ने दी, मुखालिफिन ने दी, हर दौर में दी, माजी में दी, आज भी देर और आइंदा भी देते रहेंगे। हक की पहचान क्या है, सदाकत की पहचान क्या है, फजीलत और बरतरी की पहचान क्या है? अरबी शायर ने कहा व मलीहतिन शहीदत लहा जर्रातुहा वल हक मा शहीदत बिहिल अदाउ वल फजल मा शहीदत बिहिल अदाउ। हक उसे कहते हैं जिसके हक में गवाही देने पर दुश्मन भी मजबूर हो, फजीलत उसे कहते हैं जिसे मानने पर दुश्मन भी मजबूर हो। इसमें यार पे अगर देखेंगे नबी उम्मी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में कितनी शहादतें हैं, कितनों की शहादतें हैं। रोम का बादशाह हिरकल अबू सुफियान से गुफ्तगू करने के बाद एक नतीजे के तौर पे एक बात कहता है, जबकि उसने प्यारे नबी को देखा भी नहीं, मिला भी नहीं, सिर्फ अबू सुफियान से नबी के बारे में सुनने के बाद हिरकल जो क्रिश्चियनों का बादशाह क्रिश्चियन है कहता है इन काना मा तकूलुहु हक्का फसयमलिकु मौज़िया क़दमै हातैन। ऐ अबू सुफियान, मैंने इस नबी के बारे में जो मक्के में आए हैं तुमसे कुछ सवालात किए, तुमने जो जवाबात दिए, अगर बात वैसी ही है जैसे तुमने जवाबात दिए तो अबू सुफियान सुन लो, वो दिन दूर नहीं जब ये मक्के का नबी उस जगह का भी मालिक होगा जिस जगह की मैं इस वक्त खड़ा हुआ हूँ। और कहा वलो कुंतु इंदहु लगसल तो अन कदमैक,
इतना मरूब और मुतासिर हो गया। बादशाह ने कहा, क्रिश्चियनों के हुक्मरान ने कहा, अगर मैं उस नबी के पास पहुंच जाऊंगा, उसके कदम धो के, उसके पांव धो के पानी पीऊंगा मैं, उसके पांव धोऊंगा मैं, वलो कुंतु इंदहु लगसलतु अन कदमाई। कौन गवाही दे रहा है? वक्त का बादशाह, वक्त का हुक्मरान, रूम का बादशाह गवाही दे रहा है। प्यारे नबी की शान और शहादतें बेशुमार हैं। माइकल हार्ट ने, जो मशहूर कौल के मुताबिक यहूदी था, माइकल हार्ट ने किताब लिखी अंग्रेज ने, द 100। इस किताब में उसने पूरी इंसानी तारीख से 100 आदमियों का सिलेक्शन पेश किया, 100 आदमियों का इंतखाब पेश किया। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मौजूदा दौर तक जितने इंसान आए, उसमें से 100 ऐसे आदमियों का सिलेक्शन उसने किया जो माइकल हार्ट के नुक्ते नजर से, जिन इंसानों ने दुनिया को बहुत कुछ दिया है, कहा ये 100 इंसान दुनिया के लीडर हैं, दुनिया के रहनुमा हैं, दुनिया के रहबर हैं, और मेरे नुक्ते नजर से, माइकल हार्ट के नुक्ते नजर से, पूरे इंसानों का क्रीम तबका इसको कहा जाता है 100 इंसान। इन 100 इंसानों में, द 100 जैसी किताब में, न सिर्फ ये कि एक यहूदी माइकल हार्ट हमारे नबी का तज़किरा करता है, हमारे नबी को जगह देता है, बल्कि पूरी इंसाफ का सबूत देते हुए इस किताब में पहला मुकाम, पहला नंबर हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देता है, और खुले अल्फाज में इकरार करता है कि मेरी नजर में दीन दुनियावी एतबार से, दीनी एतबार से, मोहम्मद ने दुनिया को जितना कुछ दिया है किसी और ने नहीं दिया, और दुनियावी एतबार से भी, दीनी एतबार से भी मोहम्मद उतना कामयाब इंसान मैंने इस जमीन पे देखा नहीं है और जाना नहीं है। कौन गवाही देता है? एक यहूदी गवाही देता है, माइकल हार्ट। एक और अंग्रेज दानिश्वर डॉक्टर शिब्रिक नमसावी, वो कहता है कि इंसानियत के लिए फख्र की बात है, इंसानियत के लिए फख्र की बात है कि इंसानियत की इस सफ में मोहम्मद जैसा इंसान मौजूद है। गैर मुस्लिम, एक क्रिश्चियन की गवाही, जर्मनी शायर गोता, वो कहता है कि मैंने इंसानी तारीख के सबसे अजीम इंसान को ढूंढना शुरू किया, कि पूरी हिस्ट्री और पूरी तारीख में गुजरे हुए इंसानों में सबसे अजीम इंसान कौन है, तो कहता है कि मेरी नजर जाकर रुकी मोहम्मद पर, मुझे मानना पड़ा कि इंसानी तारीख में मोहम्मद से बड़ा और मोहम्मद से अजीम इंसान कोई नहीं गुजरा है। जर्मन शायर गोता का इकरार है। इसी तरह से फ्रांसीसी मुफक्किर लामार्टिन, वो कहता है कि मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा वाकया, अपनी जिंदगी के हवाले से कहता है, मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा वाकया यह है कि मैंने अपनी जिंदगी में मोहम्मद की लाइफ हिस्ट्री पढ़ ली और उनकी अजमत से वाकिफ हो गया। प्यारे नबी की सीरत को पढ़ के वो इतना मुतासिर हुआ है, प्यारे नबी की सीरत को पढ़ के वो इतना कुछ पाया है, वो कहता है कि मेरी लाइफ का, मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा वाकया यह है कि मैंने आपकी लाइफ हिस्ट्री पढ़ ली और आपके अखलाक और किरदार की अजमत से वाकिफ हो गया। बर्नार्ड शॉ कहता है, बर्नार्ड शॉ क्या कहता है, कहता है कि आज दुनिया को मोहब्बत मोहम्मद जैसे लीडर की जरूरत है, आज दुनिया को मोहम्मद जैसे लीडर की जरूरत है, आज दुनिया को मोहम्मद जैसे कायद की जरूरत है। वो लिखता है बर्नार्ड शॉ कि अगर आज भी अगर मोहम्मद आ जाते, आज अगर मोहम्मद दुनिया में होते और वो दुनिया की क़ियादत को संभालते, तो सारी दुनिया अमनो सलामती का गहवारा बन जाती, और आज जिन चैलेंजेस को हम फेस कर रहे हैं, हम कभी के इन चैलेंजेस से बाहर हो चुके होते। बर्नार्ड शॉ की ये गवाही है। और गांधी जी, महात्मा गांधी ने कहा कि मोहम्मद वो इंसान है जिन्होंने मिलियनों दिलों पर हुकूमत की और मिलियनों दिलों पर हुकूमत कर रहे हैं। और महात्मा गांधी कहते हैं कि बात गलत है कि उन्होंने इस्लाम को तलवार से फैलाया, हकीकत और सदाकत यह है कि उन्होंने इस्लाम को अपने अखलाक से फैलाया, अपने किरदार से फैलाया। हजरत, शहादतें गवाहियां बेशुमार हैं। ये तो बस बतौर नमूना कुछ हवाले मैंने आपके सामने पेश किए, सैकड़ों नहीं हजारों ऐसी शहादतें मिलेंगी। हजरत, आए दिन हमारे मुल्क में, दुनिया में, आलमी सतह पर जा बजा इस्लाम और पैगंबर इस्लाम पे कीचड़ उछाला जा रहा है।
और पिछले दिनों इजहारे राय की आजादी के नाम पर फ्रांस में जो कुछ हुआ वो हम जानते हैं। प्यारे नबी के गुस्ताखाना कार्टून बनाए गए, अफसोस तो इस बात पर है कि इस गुस्ताखी को हुकूमत की सरपरस्ती हासिल रही, और सितम बालाए सितम ये फ्रांस की हुकूमत ने यह तय किया कि हम ऐसा करते भी रहेंगे, आज भी किया और आइंदा भी करते रहेंगे। ताज्जुब होता है इन मगरबी ममालिक पर अमन के सबसे ज्यादा नारे लगाने वाले भी यही, अमन की बात करने वाले सबसे ज्यादा यही, और अमन को बिगाड़ने के असबाब पैदा करने वाले भी यही। मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचा कि आप अमन का ख्वाब देख सकते हैं। एक मुसलमान को अपने नबी से जो रिश्ता होता है, जो ताल्लुक होता है, जो मोहब्बत होती है, जो लगाव होता है, जो शगफ होता है, हसन बिन साबित ने कहा फ़इन्ना बी व वालिदती व इर्ज़ी लिइर्ज़ मुहम्मद मिनकुम बिक़ाउ। ये हसन बिन साबित के जज्बात नहीं, ये हर मुसलमान के जज्बात हैं। उन्होंने काफिरों से मुखातब होकर फरमाया था कि अगर किसी दिन मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आबरू पे आँच आए तो प्यारे नबी की आबरू का दिफा करते हुए मेरी जान कुर्बान है, मेरे माँ बाप कुर्बान है। यह हर मुसलमान के जज्बात हैं। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियां करके अमन की बात करना यह खुली तजाद बयानी है। मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाकर अमन के ख्वाब नहीं देखे जा सकते। कुरान ने अपने मानने वालों को भी इस बात की तलकीन की, कहा वला तसुब्बुल लदीना यदउना मिन दूनिल्लाह फयसुब्बुल्लाह अदवन बिगैर इल्म वला तसुब्बुल लदीना यदउना मिन दूनिल्लाह فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ। اے مسلمانوں، اے اہل ایمان، اے مومنوں، یہ کافر جن بتوں کی پوجا کرتے ہیں، یہ کافر جن بتوں کی عبادت کرتے ہیں، ان کے بتوں کو گالی مت دو، ان کے بتوں کو گالی مت دو۔ تم اگر ان کے بتوں کو گالی دو گے وہ ریاکشن اور رد عمل میں اللہ کو گالی دیں گے۔ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ۔ قرآن مجید کی یہ آیت ہم سب کو، دنیا والوں کو یہ تعلیم دیتی ہے امن عالم کے لیے مذہبی جذبات کا لحاظ رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اظہار رائے کی آزادی کے نام پر حضرت نبی عربی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کریں اور پھر امن کے نعرے لگائیں، امن کے خواب دیکھیں، یہ خواب کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتے۔ حضرات، اس موقع پر ہماری اور آپ کی بڑی ذمہ داری بنتی ہے پیارے نبی کی مدد کے لیے کھڑے ہونا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت کے لیے کھڑے ہونا۔ اللہ نے کہا اِلَّا تَنْصُرُوهُ فَقَدْ نَصَرَهُ اللَّهُ اِذْ اَخْرَجَهُ الَّذِينَ كَفَرُوا ثَانِيَ اثْنَيْنِ اِذْ هُمَا فِي الْغَارِ اِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ اِنَّ اللَّهَ مَعَنَا۔ اے مسلمانوں، تم اگر نبی کی مدد نہیں کرو گے تو سن لو کہ اللہ اپنے پیغمبر کی مدد اس وقت کر چکا ہے جبکہ صرف دو ساتھی غار میں تھے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سفر ہجرت کا واقعہ، پیارے نبی کی نصرت، پیارے نبی کی مدد، پیارے نبی کی جانب سے دفاع کرنا، یہ ہر مسلمان پر لازم ہے۔ اور اس وقت ہمارے کرنے کے کچھ کام ہیں۔ سب سے بڑی ذمہ داری، سب سے عظیم ذمہ داری مسلم حکومتوں پہ عائد ہوتی ہے، مسلم حکمرانوں پہ عائد ہوتی ہے اس موقع سے کہ ان کے لیے ضروری ہے وہ ایسے ممالک پہ سیاسی دباؤ بنائیں، ایسے ممالک سے سفارتی تعلقات قائم رکھنے پر نظر ثانی کریں۔ اور مسلم حکمرانوں کی یہ بھی ذمہ داری بنتی ہے وہ عالمی پیمانے پر اہانت رسول کے سلسلے میں قانون بنانے کی کوشش کریں کہ یہ جرم ہے اور جو بھی اس جرم کا مرتکب ہوگا اسے فلاں فلاں سزا دی جائے گی۔ یہ کوشش کرنا ہر مسلم حکومت کا فرض ہے، ہر مسلم حکمران کا فرض ہے۔ اگر ہمارے حکمران اور ہماری حکومتیں اس وقت اگر یہ کام نہیں کریں گی پھر یہ حکومت کس کام کی، وہ کرسی کس کام کی، وہ عہدہ کس کام کا، وہ تخت کس کام کا، وہ تاج کس کام کا، جو اسلام کی حفاظت نہ کر سکے، مقدسات اسلام کی حفاظت نہ کر سکے، آبروئے رسالت کی حفاظت نہ کر سکے، ناموس رسالت کی حفاظت نہ کر سکے۔ تو سب سے عظیم ذمہ داری مسلم حکومتوں پہ عائد ہوتی ہے، مسلم حکمرانوں پہ عائد ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد عامت المسلمین پر ہم مسلمانوں کی بڑی ذمہ داریاں ہیں۔ عامت المسلمین پر ایک امتی ہونے کی حیثیت سے کیا ہیں یہ ذمہ داریاں؟ آج کل جیسا کہ آپ نے دیکھا، پڑھا، سنا کہ معاشی بائیکاٹ کی بات کی جا رہی ہے کہ فرانس کی مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جائے۔ یہ ضروری قدم ہے، یہ ہونا بھی چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے اس کا ثبوت ملتا ہے۔ سمامہ جب مسلمان ہو گئے، یمامہ کے سردار تھے، مسلمان ہونے کے بعد مکہ کے کافروں سے انہوں نے کہا
अब मेरे इलाके यमामा से एक दाना तुम्हारे पास नहीं आएगा, एक दाना नहीं आएगा जब तक अल्लाह के नबी इजाजत न दे दें। माशी बैकाट ये किसी भी कौम के लिए, किसी भी कौम के गुरूर को कुचलने के लिए बहुत जरूरी होता है। ऐसे में ये जो नारे आवाजें बुलंद हो रही हैं फ्रांस की मसनूआत की बैकाट करने का, उसका पूरा पूरा हमें साथ देना चाहिए। और दूसरी बात मोहतरम भाइयों, इस मौके को दावत के मौके में बदलने की कोशिश करनी चाहिए। हमें चाहिए गैर कानूनी काम करने के बजाय, जज्बात की रौ में बहने के बजाय मुस्बत काम करें, मुस्बत इकदामात करें। करने के चंद काम क्या हैं? पहली बात ये, दुनिया को बताएं हमारा ये जज्बा, हमारी ये मोहब्बत, हमारा ये वालिहाना लगाओ सिर्फ नबी उम्मी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं, हर नबी और हर पैगंबर के सिलसिले में हमारे यही जज्बात हैं। अगर कोई ईसा अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी करेगा, हम इसी तरह से जाहिर होंगे, इसी तरह से नमूदार होंगे और इसी तरह से ऑब्जेक्शन करेंगे। अगर कोई मूसा अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी करेगा, हमारे लिए नाकाबिल बर्दाश्त होगी। नबुव्वत और रिसालत की पूरी फहरिस्त आदम अलैहिस्सलाम से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, इस फहरिस्त में किसी एक नाम के साथ भी गुस्ताखी हमारे लिए नाकाबिले बर्दाश्त है। हर नबी वाजिबुल एहतराम है, हर नबी वाजिबुल ताज़ीम है। हम हर नबी का एहतराम करते हैं, हर नबी की ताज़ीम करते हैं और हर नबी की इज्जत और एहतराम को अपने ईमान का हिस्सा समझते हैं। ये नहीं कि सिर्फ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में हमारे ये जज्बात हैं। वहीं हजरात हमारे लिए जरूरी है कि हम प्यारे नबी की सीरत को आम करें। दुनिया प्यारे नबी को इल्जाम देती है इसलिए कि दुनिया ने जाना नहीं है, पहचाना नहीं है। जाना इसलिए नहीं कि उसने प्यारे नबी की सीरत को पढ़ा नहीं है। दुनिया के बेशतर इंसान वही सुने हैं जो मीडिया सुनाता है, मुतासिब मीडिया जो सुनाता है, दुनिया के बेशतर इंसान वही सुने हुए। नबी क्या थे, नबी का कैरेक्टर क्या था, नबी कितने अजीम इंसान थे। प्यारे नबी की लाइफ हिस्ट्री और आपकी सीरत को आम करो, और उर्दू में नहीं, अरबी में नहीं, उर्दू और अरबी में तो है ही, इलाकाई जबानों में। आप कर्नाटक में हैं, आप प्यारे नबी की सीरत पर कन्नड़ी जबान में लिटरेचर तैयार करो। आप आंध्रा में हैं, तेलुगु जबान में सीरत का लिटरेचर तैयार करो। आप तमिलनाडु में हैं, तमिल जबान में सीरत का लिटरेचर तैयार करो। और दुनिया की आलमी जबानें, इंग्लिश के बाद फ्रांसीसी लैंग्वेज जो है दुनिया की एक मशहूर जबान मानी जाती है, जहां से फितना शुरू हुआ है, जरूरत है कि सीरत के लिटरेचर को आम करें। और ज्यादा मोटी मोटी किताबें लिखने की जरूरत नहीं, शॉर्ट एंड स्वीट जैसे कहा जाता है, प्यारे नबी के जिंदगी के चंद वाकियात को लेकर मुख्तसर सफात में ऐसा नक्शा खींचो कि पढ़ने वाले का दिल पिघल जाए। और पिघलेगा अगर उसके दिल में कहीं भी जरा भी इंसाफ अगर पोशीदा होगा। तो जरूरत है कि हम प्यारे नबी की लाइफ हिस्ट्री और आपकी सीरत को आम करें। और वहीं हजरात जरूरी है हमारे लिए कि हम जा बजा प्रोग्राम मुनाकिद करें, वो भी इलाकाई जबानों में मुनाकिद करें, इलाकाई जबानों में तकरीर हो और उस प्रोग्राम में गैर मुस्लिमीन को मदऊ किया जाए। सामईन में गैर मुस्लिम रहें, गैर मुस्लिम सियासतदान रहें और वहाँ इलाकाई जबानों में प्यारे नबी की लाइफ हिस्ट्री और आपकी हयात तय्यबा पर के मौजू पर तकरीरें होनी चाहिए। और वहीं इनफरादी मुलाकातें भी होनी चाहिए माशरे के जो असहाब असर रसूख हैं, मुआशरे हमारे इलाके का MLA है, हमारे इलाके का MP है, हमारे इलाके का पुलिस स्टेशन है। हम वफ्द की शक्ल में जाएं, कुरान गिफ्ट करें, प्यारे नबी की सीरत में से बहस करने वाली किताबें गिफ्ट करें। इस तरह से इनफरादी मुलाकातों के जरिए से भी माहौल बनाएं। ये सब हमारी जिम्मेदारियाँ हैं। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि सबसे बड़ा मैसेज जो दुनिया तक जाएगा वो हमारे अखलाक से जाएगा, हमारे अमल से जाएगा, हमारे सलूक जाएगा। नबी की सीरत को अपनी जिंदगी में नाफिज कर लो, नबी के अखलाक का मुजस्सम नमूना बन जाओ। दुनिया आपको देखकर हमारे नबी को पहचाने, हमें देखकर हमारे नबी को तस्लीम करे। अखलाक में बुलंद हो जाओ, किरदार में बुलंद हो जाओ, कैरेक्टर के अजीम बन जाओ। दुनिया कहे कि यह मोहम्मद का उम्मती है, इसीलिए इतना अजीम इंसान है, इसीलिए वो अमानतदार है, इसीलिए वो ईमानदार है, इसीलिए वो मुनसिफ है और इसीलिए वो सबके साथ उसने सलूक कर रहा है कि वो अल्लाह का बंदा है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती है। ये सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। और इन प्रोपगंडों से कभी परेशान नहीं होना, बेचैन नहीं होना। तारीख 1400 साल तारीख इस बात पर गवाह है
इस्लाम और पैगंबर इस्लाम के खिलाफ दुनिया ने जब भी ऐसे प्रोपगंडे किए, नतीजा इस्लाम के ही हक में हुआ। इनको दुनिया में याद रखो, इस्लाम की आधी तबलीग दुआत मुबल्लिगीन और उलमा की कोशिशों से हुई अल्लाह के फजल के बाद, तो बाकी आधी तबलीग हमेशा से दुश्मनों के प्रोपगंडों से हुई है। दुश्मनों के प्रोपगंडे इस्लाम के तारुफ का जरिया बनते हैं, इस्लाम की तशहीर का जरिया बनते हैं। आज प्यारे नबी की सीरत पे कीचड़ उछालने की वजह से दुनिया के हजारों लाखों लोगों के जहनों में सीरत नबी को जानने और पढ़ने का रुझान पैदा होगा। जहर जिनके दिलो दिमाग में होता है, जहर जिनके जहनों में वो होता है, वो हमेशा कलील तादाद में रहते हैं। मेजॉरिटी अमन पसंद और सुलह पसंद होती है। हर मुल्क की यही सूरत हाल होती है, हर मुल्क का यही नक्शा होता है। ये अमन पसंद तबका ऐसे मौकों पर इस्लाम को पढ़ता है, प्यारे नबी की जिंदगी को पढ़ता है और मुतासर होकर उनमें से बहुत साले मुशर्रब इस्लाम भी होते। लिहाजा जज्बात के बजाय, जोश के बजाय होश से काम लेने की जरूरत है, सब्र का दामन थामने की जरूरत है और अपनी जिम्मेदारियों को समझते हुए उन जिम्मेदारियों को अहसन तरीके से अदा करने की जरूरत है। रब्बुल इज्जत से दुआ है कि परवरदिगार आलम मुझ कहने वाले को, आप सभी सुनने वालों को, दुनिया भर के मुसलमानों को, खुसूसन हमारे हुक्मरान तबके को रब्बुल इज्जत अपनी जिम्मेदारियों का एहसास करने की तौफीक अता फरमाए। इस्लाम और पैगंबर इस्लाम की जानिब से दिफा करने के लिए हर एक की अपनी जो जिम्मेदारी बनती है, हाकिमों की, महकूमीन की, अल्लाह सबको अपनी अपनी जिम्मेदारी कमा हक़ अदा करने की तौफीक अदा फरमाए। आमीन। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरान अलअज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीही मिनल आयात वज़्ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम व रब्बुन हलीम।